बारिश के मौसम में कचौड़ी समोसा नहीं, एक बार ये चटपटा कुरकुरा गर्मा गर्म मूंग की पकौड़ी 10 मिनट में बना कर देखिए। आपके बच्चे भी फैन हो जाएंगे, उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। और बनाना इतना आसान है और इतना कम समय में बनता है कि अगर आपके घर गेस्ट भी आते हैं तो फटाफट उन्हें सर्व कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम बनाएंगे मूंग दाल की पकौड़ी, बहुत ही बढ़िया। तो इसे मैं कटोरी से मेजर कर रही हूँ। 2 कटोरी मैं यहाँ पे मूंग दाल लूँगी और वज़न में 250 ग्राम होगा। इसमें पानी डाल के पहले क्या कीजिएगा, 1-2 पानी बढ़िया से धो लीजिएगा। इसके बाद इसमें उसी कटोरी से 2 कटोरी नाप के आपको पानी डालना है। इसे 2 से 3 घंटा के लिए इसे छोड़ देना है। और ये देखिए बढ़िया से ये फूल के रेडी हो जाता है। ये ना बहुत आसानी से टूट जाता है, 2-3 घंटा बहुत होता है इसके लिए। झारखंड का वेदर इतना अच्छा होता है ना कि ये पकौड़े आप कभी भी बना सकते हैं। मैं तो हफ्ते में 4 बार इसे बनाती हूँ, क्योंकि बनाना भी इतना आसान है। तो इसमें हम डालेंगे 4 हरी मिर्च यहाँ पे और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ डालकर इसे आपको बहुत ज़्यादा फाइन ग्राइंड नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है, जैसे इस तरीके का। इसे और अच्छा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे 2 प्याज को बारीक कटिंग करके और 2 आलू को भी मतलब उसी तरीके के छोटा छोटा पीस में कटिंग करके डालेंगे और ढेर सारा धनिया का पत्ता डालेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे बेसिक मसाला, 1 टेबल स्पून जितना मिक्स मसाला, 1 टेबल स्पून जितना कश्मीरी मिर्च पाउडर डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, हाफ टेबल स्पून जितना चाट मसाला और हाफ टेबल स्पून जितना गरम मसाला भी हम ऐड करेंगे। मैं हल्दी डालना भूल गई थी, फिर से मैं यहाँ पे 1 टेबल स्पून जितना हल्दी डालूंगी, क्योंकि हल्दी नहीं डालूंगी तो कलर पे बड़ी बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। इसके बाद मैं मिक्स कर दे रही हूँ और ये है सीक्रेट तरीका, जिससे कि आपके पकोड़े बहुत ही बढ़िया बनेंगे। आधा कटोरी ना मैं मूंग को खड़ा ही रखी थी। इससे सच में आपके पकोड़े इतने अच्छे दिखेंगे खाने में भी और लुक में भी, मैं बता नहीं सकती हूँ। अब एक चटपटी सी चटनी बनाते हैं। 4 अमड़ा ले रही हूँ, क्योंकि अभी सीजन में है और हमारे घर में था, तो मैं 4 अमड़ा ले रही हूँ। इसे धो ली हूँ और इसे क्या करेंगे, छोटा छोटा पीस में कटिंग करके ही मैं चटनी बनाऊँगी, क्योंकि एक एक पीस डालेंगे ना तो वो ग्राइंडर में ग्राइंड नहीं होगा। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे ढेर सारा धनिया का पत्ता, 2 से 3 हरी मिर्च भी हम इसमें ऐड करेंगे और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, हाफ टेबल स्पून जितना। ये चटनी को आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, ये सीजनली चीज़ है, बहुत ही बढ़िया लगती है। तो चटनी भी रेडी हो चुके हैं, तो चलिए पकोड़े गर्मा गर्म तलते हैं और सबको सर्व करते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल दी हूँ रिफाइन ऑयल और तेल जो है ना बहुत गर्म होना चाहिए, धुआंधार गर्म होना चाहिए स्टार्टिंग में, और इसके बाद बीच में हम गैस का फ्लेम को थोड़ा सा लो पे करेंगे। तो आप देख सकते हैं तेल बहुत बढ़िया गर्म है, इसीलिए इसके जो ऊपर के झाग है ना आप देख सकते हैं ज़्यादा आ रहे हैं। थोड़ी देर बाद इसके जो झाग है ना वो धीरे धीरे कम हो जाएंगे। इसे आपको 3 से 4 मिनट के लिए आपको इसे पकाना है, तब आपके पकौड़े जो है ना बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। हमारे यहाँ इसे मूंग के पकोड़े, मूंगोड़ी, बहुत तरह के अलग अलग नामों से इसे जाना जाता है। बस इस स्टेज पे 4 मिनट हो चुका है, तो हम इसे एक्स्ट्रा ऑयल जो भी हो ना उसे आप इस तरीके के छन्नी में लेके निकाल लीजिए और इसके बाद इसे एक बर्तन में रख लीजिए। और जैसा कि मैं आपको बताई थी कि आपको इसका लुक दिख रहा होगा, ये छोटे छोटे जो है ना दाल के दाने दिखते हैं ऊपर से, तो बहुत बढ़िया लगते हैं और आपको खाने में भी इतना कुरकुरा ऊपर से लगता है और अंदर से बिल्कुल नरम। आप इसका आवाज़ सुन सकते हैं, बिल्कुल कुरकुरी बनती है ये पकौड़े। और मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ कि आलू के जो छोटे छोटे पीस आपको मिलेंगे ना खाने में, आपके बच्चे भागते दौड़ते खाएंगे। तो ये पकोड़े इतना आसान है बनाना कि 5-10 मिनट में आप इसे बना सकते हैं। गेस्ट को सर्व कर सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, शाम के हल्की फुल्की भूख में या चाय के साथ भी आप इसे खा सकते हैं बारिश के मौसम में। हमारे बच्चे जिद कर रहे थे, तो मेरे लिए ना ये बहुत आसान होता है पकौड़ी बनाना, तो मैं सोची कि आप सभी के साथ भी शेयर करती हूँ। तो दोस्तों, अगर आपको इस तरीके की रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फॉलो कर दीजिएगा, ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। तो हम सबको खाकर बिल्कुल मज़ा आ गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।